बड़ा भलवान कहता जिधर मर्जी छुट्टी पहली बार झाड़िया वो भी गल पक्की आ वो जनाली बड़ा भलवान कहता वो जिधर मर्जी छुट्टी पहली बार भलवान कहते छे आ भलवान कहता कैच छड्डिया सी तेरा इज्जतदार का जुटूगा है कैच छड्डिया सी तेरा इज्जतदार वो तेरे पंदारे कैच छड्डिया कदों गरारे बेटा दूर काली तेरे उड़दे आ वो सामने फिर कहते जनाली पहली पेशी ते पहली ते कदे बाहर ये पल्ले च लगी शब्द बाहर ही ये पल्ले च लगी शब्द बाहर ही संतान के तेरा उस जाने पर फिर कर दिया नागली बाल सामने फिर बलवान कहते कैच छुड़ोगे तो प्रभाव करना प्रभाव ने नहीं करना क्योंकि गर्दी बड़िया प्रभाना गर्दी बड़िया कि भाजते गुजरिए कहानी छक्या वाली ट्रेन हो रही है अगली बार फिर कहते बावड़ा ही मेरी वो सामने